में आपका स्वागत है सर। डॉक्टर प्रदेश शर्मा, आपके आपकी चिंता है। गुड इवनिंग सर। नमस्कार, कैसे हैं? सब ठीक है। ये हमारे बच्चे हैं। हाँ, चलो चलो सब चलो। अच्छा, I would now request our Honorable Director to kindly do the honors of welcoming Honorable Cabinet Minister, our Joint Secretary Sir, the Director General of CCRH on the stage. Dr. Om Priya Mishra, Head Department of Gynecology, kindly assist in the honors. Devi or Sajjano, Sir, my अनुरोध करेंगे डॉक्टर ओम प्रिया मिश्रा के जो टीम है उनको इसमें मदद करें। द मेरिट होल्डर्स ऑफ 28 बैच सेशन 2016-17 इन द फोर्थ बीएचएमएस यूनिवर्सिटी एग्जाम्स विल नाउ बी फेलिसिटेटेड बाय आवर ऑनरेबल मिनिस्टर हु हैज टॉप्ड द यूनिवर्सिटी एग्जाम्स। आई वुड रिक्वेस्ट आवर ऑनरेबल मिनिस्टर टू डू द ऑनर्स प्लीज। फर्स्ट मोनालिसा खातून। आई वुड रिक्वेस्ट मोनालिसा The leader is a woman, it has always been so, along with men. Another big, big example, a big round of applause for Mona Lisa. She has got honors in practice of medicine and veterinary medica. The bright lady who will give us a big, big example to go ahead in years to come. I wish on her behalf the great success. Dr. Nayak is now Dr. Chintamani Nayak, who has been looking after the academic in charge, the UG. Next we have Tonoy Shortkar. He has got his honors in repertory and she has got her honors in practice of medicine and organology. I am Monika Kapoor, Kamal Sarkar, Isra and Mukta Jain, Taliyon ka ek bada daur aur ho jaye. Ab hum apne maananiya mantri mohoday ka anurodh karenge unke keynote speech ke liye. अनुरोध है सर से फॉर द की नो स्पीच फॉर विच वी आर वेटिंग ईगरली। एक खाने उपस्थित सभा के अमीर जनाए
आंतरिक नमस्कार प्रणाम। ठीक है सर, टुडे इन दिस ऑस्पिशियस ओकेजन वी हैव द प्रेजेंस ऑफ our joint secretary ministry of ayush Sri T.S. Pandian, director general of central council for research homeopathy Dr. Subhash Koshi, director national institute of homeopathy Kolkata Dr. Subhash Singh, head of hospital division Dr. Pralay Sharma, and my dear student friends, faculty members, staff and media friends. Before starting my speech, I'll be happy to listen some of the voices of our student community. So one girl and one boy from undergraduate, and one boy, one girl from postgraduate. So please come forward. Simply express your experience in this beautiful campus. मैं आपको सुनना चाहता हूँ। आपका क्या अपेक्षा है? Two from undergraduate. One boy, one girl. But two from अंडरग्रेजुएट में जो अवार्ड लिया हुआ जाओ और जो नहीं लिया हो उसमें से एक आ जाओ। आप खुद निर्णय कीजिए। प्लीज कम हियर, कम टू द डाइस, जस्ट वन मिनट, ओके, एक्सप्रेस योर फीलिंग्स एंड थॉट, लेट देम इनवॉल्व। ये आप ही का फंक्शन है। Good evening, everyone present here. I would like to thank our minister, our teachers, our respected faculties, our all other seniors, batchmates and junior. I am very thankful to our teachers and all other dignitaries this beautiful event, and I also be very proud to be a part of NIH. Thank you, sir. मिस्टर सर, डायरेक्टर सर, डायरेक्टर जनरल ऑफ सीसीआरएच, मैं सबको धन्यवाद देता हूँ कि आप लोग यहाँ पे आए, हम लोग का प्रोत्साहन बढ़ाए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि हम लोग एनआईएच में हैं और यहाँ पे हम लोग को बहुत अच्छा एजुकेशन मिल रहा है, इसके लिए हम लोग बहुत थैंक्स है डायरेक्टर सर का, यहाँ के सारे फैकल्टी सर का, और हम लोग को जैसे मिनिस्टर सर पिछली बार भी आए थे, हम लोग का मार्गदर्शन बढ़ाए थे, इस बार भी आगे हम लोग पूरी तरीके से प्रोत्साहित कर रहे हैं हम लोग को, इसके लिए बहुत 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 धन्यवाद सर को। और एक रिक्वेस्ट जो हम लोग का है वो सर स्टैपिंग का है, सर बस हम लोग यही चाहते हैं कि इसमें जल्द से जल्द कुछ हम लोग को, बाकी हम लोग सर अपना पूरा मेहनत करेंगे। थैंक यू सर। देखिए अभी स्टाइपेंड के बारे में माननीय मंत्री जी का अप्रूवल हो चुका है, केवल अभी वित्त मंत्रालय से सहमति के लिए फाइल कीजिएगा, जल्दी से जल्दी हो जाएगा, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं।
evening to everyone present here. Myself, Dr. Harshitkar, PGT, final year, Department of Homeopathic Bacteria Medica. First of all, I thank you, sir, for giving an opportunity to hear us. This is so kind of you that you are kind enough to listen to the students, because obviously the institute is for the student. To be at NIH is dream of every undergraduate student, to pursue to be the part of NIH. This dream to get NIH in postgraduate, it's one of the toughest examination that is conducted, that we come through. And NIH has always been on the top, and it is very difficult to secure the position as a postgraduate scholar in NIH. And one of the greatest asset of NIH is the patients. We are really thankful that we have got so much of patients at NIH to look to develop ourselves. Thanks to the institute and the persons who have been behind it, those who have made NIH, and we are having so much patient. Actually, we are reaping the crop what our ancestors have sown. So thanks to them. A few of the suggestions or the requests from my side that I have found is, number one is, since in NIH we are seeing the wide variety and serious patient, and it has been the top reference center in terms of homeopathy. So we are not only seeing the primary patients of arthritis, functional dyspepsia, but we are seeing the serious cases of malignancy. And we admit the patients of malignancy, we are having separate OPDs. So we need more further investigation, extensive investigations of CT scan and Asacra blood investigations, because right now we are coming to NIH are from the very humble background, from the district of Murshidabad, Malda, and 24 Parganas. And we request you, sir, to kindly look into this case and have the investigations at the college, because these patients cannot afford investigations from outside. Second, if house doc can be started at NIH, house doc is we are having state colleges at NIH. After BHMS, each and every undergraduate get an opportunity to serve in the institute for the 1 year. They are having also separate marks for this during the interview also. 5 marks are allotted for the house staffship that is absent at NIH. So the students of NIH are lagging in this when they are going for job in the state college. And that stipend issue, sir has already declared. This problem is also with the PGTs, that we haven't got a stipend raised. As per the 7th Commission of the 2nd Committee, I request you to this. Any other suggestion? Thank you, sir. This was all from me. Good evening to one and all present here, respected honorable dignitaries. I myself, Dr. Rukaiya Taslim from the Department of Repertory, 21st Batch PGT. As Dr. Harshit have already mentioned about few of the things which are needed in our for the PGTs and all, I would like to emphasize on some few of the points. Since we in NIH we don't have the facility of house staffship, so students from NIH are having difficulty in getting jobs in the state government scenario, where there is a provision for house staffship, but they are unable to. Like they are not being, they are not getting the preference because of absence of this house staffship opportunity. And we PGTs, we like say, as our director sir have already told, that NIH is the best institute in homeopathic field. But we feel that we need more faculties and more facilities for the PGTs and all, and, so that we can give more. Patient more better care to the patient and all. And for PGTs, we would like to request there is a shortage of hostel rooms, so it's a like point from our PGT side. So we want more residential facilities for the PGTs. And thank you, sir, for coming here this evening. Thank you very much. Thank you.
विद्यार्थियों ने अपनी मन की बात यहाँ खुल के रखा है। मैं इसलिए सुनना चाहता था कि आपकी आवाज हमारी प्राथमिकता है, प्रायोरिटी है, क्योंकि आपकी जीवन समृद्धिशाली बनाने के सिलसिले में और आपकी द्वारा हमारी मानव समाज की सेवा समर्पित भावनाओं से करने के लिए ये संस्था को डेवलप किया गया है। सर्विस टू मैन, सर्विस टू गॉड। तो इसलिए मुझे अच्छा लगा कि आप लोगों ने खुल के अपने बात रखे, लेकिन एक बात आप लोगों ने बोलना भूल गए। मैं चाहता था कि आपके योर फैक्चुअल अकाउंट ऑफ योर एक्सपीरियंस इन दिस ब्यूटीफुल कैंपस विल बी अटर्ड विद ए वेरी वेरी मेलोडियस वॉइस, बट एनीवे दैट वाज एक्सपेक्टेड, बट सम अदर्स इश्यू यू हैव राइटली यू नो फ्लैग्ड एंड विशेस डेफिनेटली brought our attention, and I want to assure you all of the point you have cited out here will be properly adequately addressed. लेकिन आपका भी जिम्मेदारी होगा, देश को आत्मनिर्भर बनाने होंगे। इतना बड़ा लक्ष्य पूरा करने के लिए हमें मेहनत करना होगा। We'll have to work hard day and night to fulfill the dream of our honorable Prime Minister Narendra Modi ji. क्योंकि जब तक आपके देश आत्मनिर्भर नहीं बनेगा तब तक आपका स्वाभिमान को सुरक्षित रखना एक कठिन बात है। तो इसलिए मुझे लगता है कि हर हिंदुस्तानी अपने स्वाभिमान से जीते, अपने भारत माताओं की ये जो हमारी जीवन का सबसे बड़ा प्रमुख विजन है, हमारे भारत माता की हिफाजत के लिए, स्वाभिमान के लिए हर बच्चों को मेहनत करना ही होगा और दुनिया में अपने देश का नाम कैसे रोशन करें इस विषय पे सब नागरिक को, सब देशवासियों को विशेष रूप से अपने ईमानदारी से, निष्ठा से मेहनत करके अपनी पहचान दुनिया में बनानी होगी। तो मुझे लगता है कि इसी दिशा पर आप भी जुड़े रहेंगे, क्योंकि दिस इज वन ऑफ द प्रीमियर इंस्टीट्यूशन इन द कंट्री, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ होम्योपैथी। ये होम्योपैथी के बारे में आप लोगों ने जो ज्ञान हासिल की है, ये जो पद्धति है, ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ मेडिसिन, ये प्राचीन पद्धति है जिस पद्धति के द्वारा हमारे मानव समाज अलग अलग शताब्दी में जीवन जिया है और वो भी अपने जीवन को सरल बनाने के लिए, समृद्धिशाली बनाने के लिए जब लोगों ने अपने ज्ञान विज्ञान के द्वारा ये प्रकृति में बसा हुआ सारी शक्ति को उन्होंने उजागर किया है। इस प्रकृति में बसा हुआ शक्ति, संपदा और संभावना को उन्होंने आज वैज्ञानिक दृष्टिकोण से, अध्ययन से, रिसर्च के द्वारा मानव समाज को इससे बसे हुए शक्ति को दिखाया और जिससे आज अलग अलग दवाई हम प्रस्तुत करके मानव शरीर को अलग अलग बीमारों से राहत दिया और निरोग बनाने के सिलसिले में हमने कदम उठाए। तो आई बिलीव दिस इज वन ऑफ द मोस्ट नोबल एंडेवर ऑन आवर पार्ट बीइंग ए ह्यूमन बीइंग, एंड आई बिलीव इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू एक्सेल द एबिलिटीज ऑफ दिस पर्टिकुलर सिस्टम ऑफ मेडिसिन सो दैट टुमारो द होल मैनकाइंड, the people of the group get a relief from the different diseases, from the different tensions of life.
So I have today come with a very, very open mind, and I am really thankful to Dr. Subhash Singh ji. उन्होंने कम समय के अंदर अपने सारे साथियों को साथ लेकर ये जो एक साथ काम करने का आप लोगों ने नमूना पेश किया है, आई एम रियली हैप्पी. बट आई हैव ए स्पेशल अपील जो टीम इंडिया के बारे में हमारे देश के आदर्शवादी नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमेशा देशवासियों को इस विषय पर विशेष रूप में शामिल होने के लिए उन्होंने बार बार लोगों को आह्वान करते आए हैं. तो इस अपील को हम समझे और उसको साकार करें. टीम इंडिया का मतलब है एक साथ जोड़ना और एक साथ मिलकर काम करना. सो वी हैव टू डेवलप आवर म्यूचुअल रेस्पेक्ट, mutual understanding and developing a very healthy working relationship through which we can empower ourselves, empower our society and empower our nation. And we have to demonstrate the power of ability and power of achieving the target of life. So to that extent we'll have to apply our best of our energy, wisdom, knowledge, power, skill and innovation. So I believe you are all capable of having that ability within yourself, and through this abilities and wisdom and power and knowledge you can not only serve your society but also serve the nation and serve the mankind. To aaj mujhe bahut khush hua. Main yahi chahunga आप निकाल के मेंबर जो भी है, स्टूडेंट है, टीचर्स है, स्टाफ है, आप एक साथ जुड़ जाइए. हमेशा एक बात हमें याद रखना ही होगा, क्योंकि ये जो पंक्चुअलिटी, ये जो डेडिकेशन, ये जो डिवोशन, ये जो हार्ड वर्किंग एबिलिटी, ये सारी चीज अगर एक साथ जुड़ जाए तब जाके आप समाज में नई चीज पैदा कर सकते हैं. इसलिए मेरा यही आप लोगों से विशेष रूप से अपील है, आप इन चीजों को मान्यता दीजिएगा प्लीज, क्योंकि आज वी आर ऑल लकी एनफ टू वर्क अंडर द डायनेमिक लीडरशिप ऑफ ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी. उन्होंने पिछले 7 साल के अंदर ये करके दिखाया है कैसे एक व्यक्ति एक दिन में 20 घंटा मेहनत करके निष्ठापूर्वक ईमानदारी से अपने व्यक्तित्व में बसे हुए शक्ति को अपने भारत माता के लिए कैसे सुबह शाम समर्पित भावनाओं से वो इस्तेमाल करते हैं और देश की 135 करोड़ जनता की हितों के लिए कैसे काम कर सकते हैं, ये उदाहरण उन्होंने खुद खड़ा किया है. तो इसलिए ही इज द एग्जाम्पल ऑफ driving all this human power and ability and wisdom, dedication, devotion, honesty, commitment, hard work and discipline. So I believe with this particular philosophy of life we should also try to drive our entire life system forward so that like whole mankind get benefited out of our sensible and devoted effort. So with these few words, I today we have the they're here. It's coming. Yeah, there's a good news coming up. The NIS Satellite Institute at Narela, Delhi is coming up. Our civil work का काम almost खत्म हुआ है और बाकी 100 bed hospital and
पीजी स्टूडेंट के लिए 100 सीट उसमें व्यवस्था रखा जाए। और मुझे कुछ ज्यादा नहीं बोलना है, आप लोगों ने आज विशेष रूप से स्टूडेंट कम्युनिटी, आपको विशेष रूप से इस इंस्टीट्यूट को खड़ा करने के लिए मेहनत करना होगा। यू हैव टू वर्क हार्ड। इसलिए मैं कह रहा हूं, दिस इज द एज ऑफ कंपटीशन, द 21st सेंचुरी, साइंस एंड एडवांस टेक्नोलॉजी इज गवर्निंग द होल ह्यूमन सोसाइटी, ह्यूमन लाइफ, डे एंड नाइट, मॉर्निंग टिल इवनिंग। सो नाउ इन दिस एज ऑफ कंपटीशन, यू हैव टू फाइट विद द बेस्ट ऑफ द बेस्ट। Among the best of the best, you'll have to prove that you are the best. So to that extent, you'll have to develop yourself. So this institute, Homeo Beauty, National Institute of Homeo Beauty, world-class एक institute बने। आपके यहाँ जो आंकड़ा आप लोगों ने प्रस्तुत किया है, अब दुनिया के 80 देशों ने ये पद्धति को स्वीकार किया है और भी आगे बढ़े, और एशिया कंटिनेंट में 100 करोड़ से ज्यादा लोग इसी पद्धति की द्वारा, सिस्टम की द्वारा अपने जीवन जीने के लिए भी प्रतिबद्ध है और भी आगे बढ़े, इसका आंकड़ा और भी बढ़ जाए, इस पर आप लोगों को ध्यान देना होगा। इसलिए रिसर्च हो या स्टडी हो, इन चीजों को विशेष रूप से मान्यता देना होगा, क्योंकि आज की दुनिया में लोग हमेशा ये बात पर विशेष रूप से नजर डालते हैं, मांग करते हैं कि इसका साइंटिफिक एविडेंस कहां है। साइंटिफिक एविडेंस के सिलसिले में लोग विशेष रूप से बहुत बहुत अनुभवी हैं। आई बिलीव इस विषय पर आप लोगों ने विशेष रूप से अगले दिनों में अपने अध्ययन को आगे बढ़ाने के समय पर ध्यान देंगे, क्योंकि आज जो देश में स्टूडेंट एंड टीचर्स एंड पेरेंट्स, ये तीन मूल कम्युनिटी है, स्टूडेंट्स, पेरेंट्स एंड टीचर्स। अगर ये तीन शक्ति एक साथ जुड़ जाए, ये तीन पिलर अगर एक साथ जुड़ जाए, बाकी जो सरकार की सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम है, ये सिस्टम के द्वारा जो आपको सपोर्ट मिले, लेकिन ये तीन शक्ति मूल शक्ति है, ये अगर एक साथ जुड़ जाए तो अद्भुत आप कर दिखा सकते हैं। इसलिए आई फॉर्म द बिलीव दी कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेटेड एफर्ट, इंटीग्रेटेड एफर्ट ऑफ थ्री पिलर, स्टूडेंट, पेरेंट्स एंड टीचर्स, अगर एक साथ जुड़ जाए तो आप दुनिया में कुछ भी हासिल कर सकते हैं। आपकी सफलता की जो भी ताकत ये दुनिया देख सकता है। इसलिए मैं यही आग्रह करूंगा कि आप अगले दिनों में इस विषय पर विशेष रूप से ध्यान दें, और हमारे डायरेक्टर साहब, आपसे भी मेरा यही दरखास्त है कि टीचर्स, पेरेंट्स और हमारी स्टूडेंट कम्युनिटी का बीच में दो दो महीना के अंदर एक डिटेल एक आप लोगों का बीच में इंटरेक्टिव सेशन होना जरूरी है, क्योंकि तब जाके हमारे बच्चों के लिए माता पिता का क्या दायित्व बनता है, पेरेंट्स का क्या दायित्व बनता है, और हमारे बेटा बेटी यहां कैसे तरक्की कर रहा है, और हमारे टीचर्स की तरफ से भी क्या क्या हम लोगों ने सिखाया है, और इन विषय पर क्या क्या नई चीज जोड़ना जो आवश्यक है, ये जो पेरेंट्स की तरफ से भी अगर सुझाव हम सुने, हमारे विद्यार्थियों का बात भी हम सुने और टीचर्स का बात भी हम सरकार सुने, तब जाके अगले दिनों में हम जैसे भी लक्ष्य तय करें, इस लक्ष्य को हम हासिल कर सकते हैं। इसलिए ये है इंटीग्रेटेड अप्रोच। आप लोगों ने देखा होगा, बड़ा माननीय प्रधानमंत्री जी ने 13 अक्टूबर में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, देश को अगले 25 साल के अंदर दुनिया के सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र के हिसाब से खड़ा करने के लिए, आत्मनिर्भर बनाने के लिए, प्राइम मिनिस्टर गति शक्ति नेशनल मास्टर प्लान, मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी, यानी कि हमारा अगर इंटीग्रेटेड अप्रोच होंगे तब जाके बात बन सकता है। अगर हम सिंगल हैंडल की कोई भी रेस्पॉन्सिबिलिटी को हैंडल करेंगे तो बात बनेगा नहीं। इसलिए ये डेमोक्रेसी है, हम लोगों ने
एक साथ मिलजुल कर काम करने का जो हमने शिक्षा हासिल की है, मुझे लगता है कि ये है सबसे बड़े उपलब्धि है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, यानी कि हमारे डेमोक्रेसी में, सोसाइटी में जो भी स्टेक होल्डर है, ये स्टेक होल्डर हर नागरिक स्टेक होल्डर है हमारे सिस्टम का। इसलिए इस देश को मजबूत बनाने के लिए सबको मेहनत करना ही होगा, योगदान देना ही होगा, अपना भूमिका निष्ठा से निभाना ही होगा। इसलिए ये भी गति शक्ति का ही एक नमूना है। अगर टीचर्स, पेरेंट्स, स्टूडेंट्स एक साथ जुड़ जाए, इंटीग्रेटेड अप्रोच हो जाए, तो इंस्टीट्यूशन का भी ऐसा ही सेहरा बनेगा, ऐसा ही पहचान खड़ा होगा जिस पहचान का रश्मि दुनिया देखेगी। तो मैं चाहता हूं कि इसी दिशा पर आप भी लक्ष्य तय कीजिए। मेरा विश्वास है आप बहुत काबिल है, आपका पास बहुत शक्ति है, तो इसलिए आप देश का भविष्य है। तो इसी शक्ति के द्वारा हम देश को आगे ले जाना होगा। इसी शब्दों का साथ फिर से मैं आप सबको हृदय से, बड़े दिल के गहराई से आप लोगों को मैं शुभकामना देता हूं और धन्यवाद देता हूं, आभार व्यक्त करना चाहता हूं, क्योंकि आप लोगों ने कम समय के अंदर ये सभा का आयोजन किया है। मुझे और भी समय देना चाहिए था, लेकिन आज मुझे विशाखापट्टनम में वो पोर्ट का दौरा मैंने किया और आने का समय फ्लाइट विलंब हो गए, 2 घंटा लेट चले, ये हमारा पास में थे नहीं, इसलिए मैं आज ज्यादा समय नहीं दे पाया। लेकिन अगले दिनों में फिर से आऊंगा और आपका जितना भी जो भी आपकी समस्या है, इस समस्या का समाधान का रास्ता निकालना हमारा काम है। पढ़ाई आप करेंगे, रिसर्च आप करेंगे, लेकिन आपका बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर का जो समस्या है, स्टाइपेंड का जो समस्या है, इनका हाल निकालना हमारा काम है और हम निकालेंगे जरूर। विश्वास नहीं है with you। हाँ, ऑडिटोरियम का बारे में आप लोगों ने बोला, वो भी होने वाला है। हमने तो निर्देश दे ही दिया है, बाकी ऑडिटोरियम के क्या स्टेटस है, स्टेटस क्या है अभी लेटेस्ट स्टेटस ऑडिटोरियम का? सर, ऑडिटोरियम का जो जगह है वो पर्याप्त नहीं है, हॉस्पिटल को भी तोड़ना पड़ेगा, उसके स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी के लिए प्रपोजल गया हुआ है। ठीक है, मिनिस्ट्री से आया था कि वो जीएफआर फॉलो करेंगे, वहाँ पे जीएफआर अप्लाई नहीं हो रहा है, तो हमने मिनिस्ट्री को फिर से तो स्टेडियम भी हो जाएगा। और कुछ अपेक्षा है क्या? विद्यार्थियों को और भी हम सुनेंगे, आज तो सिर्फ यू गॉट ओनली 4 अपॉर्चुनिटी, लाइक नेक्स्ट विजिट डेफिनेटली विल हैव इंटरेक्टिव सेशन वेरी फ्रेंकली। कोलकाता है वन ऑफ द मोस्ट प्रेस्टिजियस सिटी इन द वर्ल्ड, ऑल दिस पर्टिकुलर कोलकाता इज नॉट ओनली फेमस इन इंडिया बट इट इज फेमस इन द वर्ल्ड। मैम, यू आर ऑल लकी एनफ to have your, you know, student life in this beautiful campus. कितना लोगों को इनमें मौका मिलता है, इसलिए इस मौका का सही आप लाभ उठाइए। आपका खुद का, अपने फैमिली का, सोसाइटी का, स्टेट का, देश का और दुनिया का, तो इतना तक आपको अपने जीवन का जो भी यात्रा उसको पूरा करना है, तो मुझे लगता है कि आप निश्चित रूप से सफल होंगे। और आई एम रियली थैंकफुल टू द पीपल ऑफ कोलकाता एंड वेस्ट बंगाल, बिकॉज ऑफ देयर ब्लेसिंग, सिंपैथी एंड सपोर्ट दिस इंस्टीट्यूशन इज प्रोग्रेसिंग वेल। फ्रॉम द कोर ऑफ माई हार्ट आई पे डीप रिगार्ड्स to the people of West Bengal, to the people of Kolkata. And we are very concerned, very close to the heart of
उनका था बिकॉज आई बिलोंग टू असम एंड आवर फोर फादर्स ऑल दे हैड देयर एजुकेशन एट कोलकाता. भूपेंद्र, यू नो भूपेंद्र, भारत रत्न बुड्ढा कम था. भूपेंद्र हैड हिज मोस्ट प्रीशियस क्रिएटिव प्रियत दैट वाज एट कोलकाता. ऑल द इमॉर्टल क्रिएशन वाज हैपेंड टू बी एट कोलकाता.